بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله ليريه من آياتنا إنه هو السميع البصير عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم صدق الله العظيم محترم بزرگ اور دوستو میں نے آپ حضرات کے سامنے گزشتہ دو جمعے سے معراج کا واقعہ بیان کیا ہے جس کی کچھ تفصیل تھوڑی بہت باقی رہ گئی ہے میں اس انشاءاللہ اس کو مکمل کرنے کی کوشش کروں گا میں نے بتایا تھا آپ کو کہ معراج کا جو یہ واقعہ پیش آیا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا اعزاز ہے اکرام ہے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ جو معراج کا واقعہ ہے بعض لوگ اس کو یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو آسمانوں پر گئے وہ اپنے جسم کے ساتھ نہیں گئے بلکہ خواب میں گئے روح کے ذریعے گئے ہیں جسم کے ذریعے نہیں گئے اس پر میں نے کچھ دلیلیں آپ حضرات کے سامنے پیش کی تھی جن سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جسم اطہر کے ساتھ آسمان پر گئے مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کا جو سفر ہوا وہ براق کے ذریعے ہوا پھر وہاں سے جو آسمانوں کا سفر ہوا وہ براق کے ذریعے نہیں ہوا بلکہ وہاں سے اللہ تعالیٰ نے سیڑھیوں کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اوپر بلایا وہ سیڑھی کس طرح کی ہے یہ سب اللہ تعالیٰ جانتے ہیں اس کے بارے میں کوئی تفصیل نہیں ہے کیا صورت شروع ہوگی لفٹ کے ذریعے جیسے بھی ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے بہت مختصر سے وقت میں اپنے پاس اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا اور بلانے کے بعد جس طریقے سے دنیا کے اندر مہمان ہوتے ہیں کوئی کسی کے یہاں مہمان بنتا ہے ایک مہمان تو وہ ہوتا ہے جو خود جاتا ہے اس کو بلایا نہیں جاتا ایک مہمان وہ ہے جس کو باقاعدہ فون کر کے جا کر اس سے درخواست کی جاتی ہے کہ ہمارے یہاں تشریف لاؤ تاریخ دی جاتی ہے وہ بھی مہمان ہوتے ہیں لیکن پہلے مہمان میں اور اس مہمان میں جس کو بلایا جاتا ہے بہت فرق ہوتا ہے اور جو آدمی بلاتا ہے کوئی بادشاہ بلائے کوئی بڑا آدمی بلائے تو وہ اپنی حیثیت کے مطابق کوئی ہدیہ تحفہ دیتا ہے جو جس حیثیت کا ہوتا ہے مثلاً بادشاہ کسی کو اپنے دربار میں اگر بلاتا ہے تو اپنی حیثیت کے مطابق وہ ہدیہ تحفہ دیتا ہے تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بلایا اللہ کے مہمان ہیں اور اللہ بادشاہوں کے بادشاہ ہیں جس کے پاس خزانوں کی کوئی کمی نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے کئی تحفے دیے سب سے اہم تحفہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے سفر میں ملا وہ ہے نماز نماز کا تحفہ اللہ تعالیٰ نے دیا اس تحفے سے پتہ چلتا ہے نماز کی اہمیت پتہ چلتی ہے کہ جتنے بھی احکامات شریعت کے اتارے گئے وہ دنیا میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اتارے گئے لیکن نماز کی اہمیت کو بتانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کو اپنے پاس بلایا اور ڈائریکٹ خود یہ تحفہ عطا فرمایا حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی اس میں بیچ میں واسطہ نہیں بنے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نماز بہت اہم عبادت ہے سب سے شروع میں کتنی نمازیں دی گئی 50 نمازیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان نمازوں کو لے کر واپس آئے تو سب سے آخری ساتواں آسمان جو تھا وہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اللہ کے نبی کی ملاقات ہوئی تھی چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تھی واپسی پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کر کے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ کیا ہدیہ ملا کیا تحفہ ملا ہے آپ نے بتایا کہ 50 نمازیں دی گئی تو حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ 50 نمازیں تو بہت زیادہ ہیں میری امت کو 2-3 نمازیں فرض دی وہ ان سے ادا نہیں ہوئی 50 تو بہت زیادہ ہیں ان کو کم کرائیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس گئے
और जाकर कम कराई तो उनमें से पांच अल्लाह ताला ने पांच कम कर दी, 45 नमाजें रह गई। फिर आए फिर हजरत मूसा अलैहि सलाम ने पूछा, बताया कि पांच नमाजें कम हुई। कहा कि ये तो बहुत ज्यादा है, 45 ये भी नहीं पढ़ पाएंगे। फिर आप गए, फिर आए, इसी तरीके से 9 मरतबा आपका आना जाना हुआ, उसमें से कम होते होते 5 नमाजें रह गई। जब 5 नमाजें रह गई फिर हजरत मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि ये भी ज्यादा है, ये भी नहीं पढ़ पाएंगे, इनमें से भी कम कराइए। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब मुझे जाते हुए शर्म आती है, जितनी मरतबा में गया अल्लाह तबारक व तआला ने 5 नमाजें कम की, अगर इस मरतबा गया और 5 भी कम हो गई तो कुछ भी नहीं बचेगा। इसलिए फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस नहीं गए। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में है, मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा, जो एक नेकी करता है उसको उसका 10 गुना दिया जाता है, एक नेकी का 10 गुना अल्लाह ताला देते हैं। तो नमाजें तो 5 रह गई, लेकिन अल्लाह ताला ने 50 दी थी, 5 नमाजें हम पढ़ेंगे, सवाब 50 ही का मिलेगा। यहाँ ये सवाल जहन में आ सकता है कि रास्ते में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से भी मुलाकात हुई, उनको भी बताया हुआ 50 नमाजें दी गई, उन्होंने क्यों नहीं टोका? हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्यों नहीं कहा कि 50 नमाजें बहुत ज़्यादा है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ही ने क्यों कहा? यहाँ उलमाए किराम ने ये नुक्ता जिक्र किया है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो सिफत है वो खलीलुल्लाह है, वो खलील है। खलील कहते हैं दोस्त को। दोस्त की सिफत ये होती है कि उसमें तस्लीम और रज़ा होती है, जो कह दिया ठीक है, कितना भी मुश्किल से मुश्किल काम हो। हम दुनिया के अंदर भी देखते हैं जिनमें दोस्ती होती है, अगर दोस्त कहते हैं कि तुम्हें ये काम करना है चाहे कितना मुश्किल हो, ठीक है, वो मान लेता है ठीक मैं इसको करूँगा चाहे वो कितना भी मुश्किल हो। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के खलील हैं, खलीलुल्लाह है, अल्लाह के दोस्त हैं। तो उन्होंने इसलिए कुछ नहीं कहा क्योंकि दोस्त खलील की जो सिफत है उसके अंदर तस्लीम रज़ा जो कह दिया ठीक है उसी पर सरफम कर देते हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ही ने क्यों सवाल उठाया, मूसा अलैहिस्सलाम ही ने क्यों कहा कि 50 नमाजें बहुत ज़्यादा हैं? मूसा को हज़रत मूसा को अल्लाह तबारक व तआला ने बोलने की सिफत अता फरमाई, वो करीमुल्लाह है, उन्हें मकाम तकलीम हासिल है, बोलने का मकाम अल्लाह ताला ने दिया, उन्हें ये मुआजिज़ा अता फरमाया, वो जब चाहते अल्लाह ताला से बात कर लिया करते थे। तो इसलिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कह दिया कि 50 नमाजें बहुत ज़्यादा हैं। खैर 5 नमाजें रह गई, तो ये हमें यहाँ ये सोचना चाहिए कि नमाज पढ़ने में सुस्ती आए कि अगर 50 नमाजें होती ये कम ना कराई जाती तो 50 नमाजें किस तरीके से पढ़ते, जब 5 नमाजों का हमारा ये हाल है, जब ये सोचेंगे तो फिर नमाज में सुस्ती नहीं होगी। इसके अलावा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और बहुत सारी चीज़ें निशानियाँ दिखलाई गई, आपने जन्नत की भी शेयर की, इसी तरीके से जहन्नम की भी शेयर कराई गई, जहन्नम भी आपको दिखलाई गई। जहन्नम में लोगों को जो अज़ाब हो रहा था, कुछ लोगों को दिखलाया गया उनको क्यों अज़ाब हो रहा है, वो इसलिए दिखलाया ताकि हम ये बात हम तक पहुँचे, हम उससे सबक हासिल करें, पहले ही उस चीज़ से बच जाए। कुछ लोगों के पास से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर गुजर हुआ, उनको अज़ाब हो रहा है। इस तरीके से अज़ाब हो रहा है कि उनके जो पेट हैं, उनके पेट इतने बड़े हैं जितने बड़े इंसान घर बनाते हैं, इतने बड़े उनके पेट नज़र आ रहे हैं, उनके पेटों के अंदर बेशुमार सांप भरे हुए हैं और वो सांप बिल्कुल साफ नज़र आ रहे हैं, पेट भी बिल्कुल शीशे की तरह, जिस तरीके से आज के दौर में शीशे का मकान बना लिया जाए अंदर का बिल्कुल साफ नज़र आता है, इस तरीके से जिनको अज़ाब हो रहा था उनके पेट एक तो बहुत बड़े थे, आज हम देखें दुनिया में कितनी ऊँची ऊँची बिल्डिंगें बनाते हैं, यानी इतने बड़े बड़े अज़ाब की वजह से उनके पेट कर दिए गए और उनके पेटों में सांप भरे हुए हैं और वो उसको डस रहे हैं। तो जब जो देखेगा उसकी रूह कहाँ जाएगी, जिसके साथ ये मंजर हो रहा होगा, जिस पर ये गुजर रही होगी उसका क्या हाल होगा? तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कौन लोग हैं, इनको ये अज़ाब क्यों हो रहा है? हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये वो लोग हैं जो दुनिया में सूद खाते थे, सूद खाने की वजह से, सूद का लेन देन कारोबार करने की वजह से इनको ये सज़ा दी जा रही है। आज हम देखें हमारे माशरे के अंदर सूद बहुत तेज़ी के साथ फैल रहा है, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। तो जो इस तरह के काम में मुलव्वस हैं वो सोचे फिक्र करें कि अगर इस अज़ाब को बर्दाश्त करने की ताकत हो तो इस बात को करते रहें, वरना सच्चे दिल से अल्लाह ताला से तौबा कर लेनी चाहिए।
इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब शेयर कराई गई तो आपका गुजर ऐसे लोगों पर हुआ कि उनको ये आजाद हो रहा है, उनके सामने एक हांडी रखी हुई है जिसके अंदर गोश्त बन रहा है, बहुत शानदार आला किस्म का गोश्त है। एक दूसरी हांडी है, दूसरा बर्तन है, उसके अंदर सड़ा हुआ बर्बोदार जिसके अंदर पीर चल रहा है, कीड़े चल रहे हैं, इस तरीके का गोश्त रखा हुआ है। वो लोग उस हलाल गोश्त को छोड़कर, उस अच्छे गोश्त को छोड़कर उस सड़े हुए गोश्त को खा रहे हैं, ये अजाब हो रहा है उनको। यहाँ हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कौन लोग हैं, इनको ये अजाब क्यों हो रहा है, ये अच्छा गोश्त छोड़कर ये खराब गोश्त क्यों खा रहे हैं। तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये वो लोग हैं, ये वो मर्द हैं जिनकी शादी हुई, जिनके पास हलाल बीवियाँ हैं, नेक बीवियाँ हैं, तय्यब बीवियाँ हैं, ये उनको छोड़कर ये अपनी रात रंडियों के पास, जानिया के पास, फाहिशा के पास रात गुजारते हैं, उनके पास उनसे जाकर हम बिस्तरी करते हैं, उनके साथ जिना करते हैं। ये वो लोग हैं जो अपनी बीवियों को छोड़कर दूसरी औरतों के पास जाकर रात गुजारते हैं। इसी तरीके से उसमें औरतें भी थी, वो औरतें जो अपने शोहर को छोड़कर हलाल, जो हलाल एक जरिया अल्लाह ताला ने दिया है अपनी ख्वाहिश को पूरा करने का, उस सवाब का भी जरिया है, उसको छोड़कर किसी गैर महरम के साथ ताल्लुक कायम करने वाली जो औरतें होंगी और जो मर्द होंगे इस तरह के, उनको ये आजाद दिया जा रहा है कि वो हलाल गोश्त को छोड़कर हराम की तरफ, हराम को खा रहे हैं, सड़े हुए गले हुए गोश्त को खा रहे हैं, तो ये आजाद उनको हो रहा है। इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर हुआ उन लोगों के पास कि जिनके सरों पर पत्थर मारे जा रहे हैं, उनके सर कुशल रहे हैं, लेकिन फिर दोबारों के साथ अल्लाह ताला ठीक कर देते हैं, फिर उनके सरों पर पत्थर मारे जा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि इनको ये आजाब क्यों हो रहा है, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बताया कि इनको ये आजाब इसलिए हो रहा है कि ये नमाज में सुस्ती करते थे। यहाँ ये बात गौर करने की है कि जब नमाज में सिर्फ सुस्ती करने की वजह से इस तरीके का आजाब दिया जा रहा है, जो नमाज छोड़ते हैं उनका क्या होगा। नमाज में सुस्ती करना किसको कहते हैं, इसके दो तीन तरीके बन सकते हैं। एक तो ये कि एक आदमी फजर की नमाज पढ़ता है, जोहर की नमाज छोड़ देता है, जोहर की पढ़ी असर की छोड़ दी, कभी पढ़ ली कभी नहीं पढ़ी, इसको भी सुस्ती करना कहते हैं। एक सुस्ती करना ये है कि जमात से नमाज नहीं पढ़ता, कजा करके नमाज को पढ़ता है, कभी जमात से पढ़ ली कभी छोड़ दी, या नमाज तो पढ़ता है लेकिन उसका ध्यान नमाज में नहीं रहता, बस जल्दबाजी में ये फिक्र रहती किसी तरीके से मस्जिद से निकल जाऊँ। तो जब नमाज पढ़े तो बिल्कुल सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ नमाज पढ़नी चाहिए और नमाज को पाबंदी के साथ पढ़नी चाहिए। ये तो उनको आजाद हो रहा है जो नमाज में सुस्ती करते हैं। कुरान करीम में बतलाया गया है कि जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे तो अल्लाह ताला की तरफ से उनको इजाज़त होगी, वो जहन्नमियों से मालूम करेंगे कि तुम जहन्नम में क्यों आए, क्या वजह बनी तुम्हारी जहन्नम में आने की। तो बहुत सारे गुनाह गिनवाएंगे, कुरान करीम ने जो बताया सबसे पहला गुनाह जो जहन्नम में बतलाएंगे, कुरान करीम के अंदर है, जब जन्नती उनसे पूछेंगे मासलकुम फी सफर, अजल मुजरिमीना मासलकुम फी सफर, जब मुजरिमों से पूछा जाएगा तुमने ऐसा कौन सा गुनाह किया जो तुम्हें जहन्नम में डाला गया, तो सबसे पहले जुर्म का जो इकरार करेंगे वो करेंगे क़ालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे। तो नमाज न पढ़ना सबसे पहले जहन्नमी इस बात का इकरार करेगा कि हम नमाज नहीं पढ़ते थे। और आपने देखा कि वाकई मेराज के अंदर जो नमाज का हुक्म दिया गया, आपको फर्श से अर्श पर बुलाकर यह हुक्म दिया गया नमाज का, इससे पता चलता है कि नमाज कितनी अहम चीज़ है, कितनी अहम इबादत है। इसी तरीके से कल इलेक्शन के नतीजे आए हैं जिसकी वजह से मुसलमानों के चेहरे कुछ मुरझाए हुए हैं, अफसोस है, होना भी चाहिए, लेकिन मैं आपको बताऊं कभी मायूस नहीं होना चाहिए, घबराना नहीं चाहिए, असल ताकत असल मालिक जो है अल्लाह ताला है। तो किल मुल्क मन तशा व तंज़ुल मुल्क मिमन तशा, अल्लाह ताला जिसे चाहते हैं उसे बादशाहत अता फरमाते हैं, उसे हम उसे हुकूमत से नवाजते हैं, जिसे चाहते हैं उसे हुकूमत से उतारते हैं। तो असल मालिक, असल बादशाह, असल हुकूमत किसकी है, अल्लाह तबारक व ताला की है। ये तो सब दुनियावी इस्बाब हैं, हमने दुनियावी इस्बाब इख्तियार किए, उसमें नाकाम हुए, उबाद लगे, हमें ये सोचना चाहिए, ये फिक्र करनी चाहिए, दूसरे इस्बाब भी हैं। हदीस शरीफ में है अमाल हुकुम, तुम्हारे अमाल ही तुम्हारे हुकुमरान हैं, जैसे तुम्हारे अमाल होंगे
जैसे तुम दुनिया के अंदर प्रदूत रहोगे अल्लाह ताला ऐसे ही बादशाह ऐसे ही हुक्मरान तुम्हारे ऊपर मुसल्लत कर देंगे। तो हम देखें कि हम अल्लाह ताला की कितनी नाफरमानी कर रहे हैं। आज जुमे का दिन है, जुमे के दिन मस्जिद पूरी भर जाती है, ये नमाजी कहाँ से आए? एक तो सब मान लो मेहमान होंगे, दूर से आए, सब मुसाफिर होंगे, लेकिन अक्सर नौजवान अक्सर यहीं के रहने वाले हैं। और नमाजों में देखो हमारा क्या हाल है, सिर्फ एक सब मुश्किल से भर ली है। तो ये हाल है हमारे आमाल का। हम ये चाहते हैं कि जो अल्लाह ताला का काम है हालात को बदलना, हम चाहते हैं कि हालात हमारे हाथ में आ जाए। जो हमारा काम है अपने आमाल को सुधारना, उस तरफ हमारा कोई ध्यान नहीं है, बस घबराए हुए पता नहीं क्या होगा। वही होगा जो अल्लाह ताला चाहते हैं, अल्लाह के हुक्म के बगैर कुछ नहीं हो सकता। इसलिए घबराना और मायूस नहीं होना चाहिए, अपने आमाल को दुरुस्त करें, अपने आमाल को बनाए, अपनी आखिरत को संवारे। जब हमारे आमाल सही होंगे तो फिर इंशाल्लाह एक वक्त वो आएगा और बहुत जल्द वो वक्त आने वाला है जब दुनिया के कोने कोने से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदाई बुलंद होगी, मुसलमानों की हुकूमत होगी पूरी दुनिया पर। वो वक्त बहुत करीब है, ये हालात बता रहे हैं कि वो वक्त आने वाला है, लेकिन उससे पहले छटाई होगी। जो सिर्फ नाम के मुसलमान हैं उनको अल्लाह ताला अलग कर देंगे, सिर्फ जो मुत्तकी होंगे परहेजगार होंगे अल्लाह ताला की सही माना में इताअत करने वाले होंगे, ऐसे वो बहुत कम लोग होंगे, उन लोगों पर अल्लाह ताला फतह उतारेंगे, उन लोगों की नुसरत फरमाएंगे और फिर वो पूरी दुनिया पर गालिब होंगे। लेकिन उससे पहले छटाई होगी, इम्तिहान होगा, उसके लिए तैयार होना है, अपने ईमान को मजबूत करना है, हालात से घबराना नहीं है। जब रात ज़्यादा अंधेरी होती है, एक आदमी को ये सोचता है कि बहुत अंधेरी रात हो गई, कुछ नजर नहीं आ रहा, कहाँ जाऊँ, लेकिन दूसरी तरफ एक आदमी ये सोचता है कि जितनी रात अंधेरी होगी, जितना अंधेरा ज़्यादा होगा, इससे पता चलता है कि सुबह होने वाली है, दिन निकलने वाला है, सूरज निकलने वाला है, ये अंधेरे ये तारीखियाँ छटने वाली है। जब जुर्म ज़्यादा बढ़ता है तो अल्लाह ताला की ये सुन्नत है, ये आदत है, फिर अल्लाह ताला उसको ख़त्म फरमा देते हैं और आसानियाँ करवा देते हैं। तो घबराना मायूस नहीं होना चाहिए, अपने हालात को संवारना चाहिए। इन अधेरों का जिक्र चीर कर नूर आएगा, तुम फिरौन तुम मूसा भी ज़रूर आएगा। राहत इंदौरी का एक शेर है, उस शेर को सुनाकर मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ कि ऊँचे ऊँचे दरबारों से क्या लेना, नंगे भूखे बेचारों से क्या लेना, अपना मालिक अफजल है, आती जाती सरकारों से क्या लेना। वाह।